हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। और आप देख सकते हैं कि कब्जा वेल्डिंग किस प्रकार से होता है। और मेरा वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, ताकि मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन में आए। तो देखिए दोस्तों, आप घर बैठे सीख सकते हैं कि वेल्डिंग कैसे होता है। लॉन्ग वीडियो देखने के लिए लॉन्ग वीडियो पर क्लिक करें। धन्यवाद। तो अगुआ बेल्डिंग वाला खाई नुक करके ना अगुआ बेल्डिंग वाला लड़का जूम करके दिखाएं।